जय हिंद दोस्तों, मैं आज बताने वाला हूँ सर्दी का मतलब बारिश का मौसम चल रहा है। इसमें सर्दी जुकाम खांसी वगैरह आम नॉर्मल बात है। तो उसके लिए जिनके गले में बलगम जमा हुआ, जिनको सर्दी जुकाम हो रखा है, उसके लिए एक रामबाण औषधि बताने वाला हूँ आज आपको। आज जो दोस्तों बता रहा हूँ, इस पौधे का नाम है थुम्बा। इसको इंग्लिश में थुम्बा बोलते हैं और हमारे इधर मालवी भाषा में बोलते हैं विद्या की दवा। यानी मतलब ये पुस्तक के अंदर भी रखते हैं, लेकिन इसका मेन ओरिजिनल जो ये पत्ते हैं, इन पत्ते को तोड़कर पानी के अंदर आप भाप लेने से, गरम गरम भाप लेने से गले के अंदर जो बलगम जमी हुई, जो कफ जमा हो, वो भी निकल जाए। प्लस जिनको सर्दी खांसी जुकाम हो रखा वो भी ठीक हो जाता। इसको बोलते हैं थुम्बा। हो सकता है सभी के क्षेत्र में अलग अलग भाषा हो। जय हिंद।